सो हाय गैस, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। आज हम जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने बाहर। टुडे इज़ फ्राइडे और हम फर्स्ट टाइम अभी सुबह सुबह बाहर निकले और अभी हम बाहर नाश्ता करेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे। बच्चे भी बहुत एक्साइटेड हैं और वेदर भी बहुत ही अच्छा है। रेनफॉल हो रही है, आप देख सकते हैं। फिर हम सी साइड जाएंगे, बहुत इंजॉय करने वाले हैं आज। और मैं आपको अपनी पूरी जर्नी शेयर करूँगी। आपको इस वीडियो में बहुत मज़ा आएगा और मैं आपको व्यूज़ दिखाऊँगी और मैं आपको सब कुछ शेयर करने वाली हूँ। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अभी हम गाड़ी में बैठ गए हैं। अब हम जा रहे हैं शर्ट। हमें जो है वो ब्रेकफास्ट करना है। साउथ इंडियन से वहाँ का चीज़ बहुत फेमस है और वहाँ पर चपाती मिलती हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। हमने बहुत खाया है। और पहले जो है पापा हर फ्राइडे लेके आते थे चीज़ अंडा और चपाती, और बहुत मज़े की होती थी वो। हम हर फ्राइडे खाते थे जुम्मे की नमाज़ के बाद। तो अभी हम पापा ने और चाचू जुम्मे की नमाज़ पढ़ी, मैंने भी जुम्मे की नमाज़ पढ़ी घर पर। पापा और चाचू गए थे जुम्मे की नमाज़ पढ़ने मस्जिद पर और मैं घर पर, मम्मा ने हम दोनों ने पढ़ी थी। फिर उसके बाद अभी हम ब्रेकफास्ट करने आए हैं। फिर हम यहाँ पर बहुत घूमेंगे, बहुत फन करेंगे, इंजॉय करेंगे आज। और रेनफॉल भी हो रही है, सो आप देख सकते हैं। अभी हम पहुँच ही गए हैं शर्ट। सो ये शर्ट है और यहाँ पर साउथ इंडियन है। अभी पापा पार्किंग लगा रहे हैं। पापा ने जो है वो अंदर ले आए थे क्योंकि पार्किंग की जगह है। सो अभी हम पार्क करेंगे गाड़ी, फिर हम जाएंगे रेस्टोरेंट। फिर मैं आपको दिखाऊंगी रेस्टोरेंट कैसा है। वो बहुत ही पुराना रेस्टोरेंट है। हम बहुत दिन बाद जा रहे हैं। वैसे तो हम टेक अवे लेते थे, लेकिन अभी हम बैठेंगे, खाएंगे वहाँ पर बैठ के। सो एंजॉय करें। सो गाइस, पास में ही यहाँ पर कोई क्लोथ्स की शॉप है, यहाँ एक क्लोथ्स की शॉप है और बाकी कॉफ़ी शॉप्स हैं। यहाँ पर बोबा शॉप है, बोबा टी आपने शायद पी होगी ज़रूर। तो यहाँ बोबा टी भी है, वो मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। सो अभी हम जा रहे हैं। मौसम बहुत ही प्यारा है माशाल्लाह से। गाइस, अभी हम आ गए हैं साउथ इंडियन रेस्टोरेंट। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, ब्रेकफास्ट और लंच और ड्रिंक्स है यहाँ पर मेन्यू में। और अभी हमारे फाइनली ब्रेकफास्ट आ गया। हमने चीज़ एग मंगवाया है, ये भी बहुत यम्मी होता है, ज़्यादा यही खाते हैं। और चपाती मंगवाई है वो भी, और कीमा मंगवाया है और ये दाल मंगवाई है। सो अभी हम खाना खा रहे हैं। सो मैं आपको मिलती हूँ ब्रेकफास्ट के बाद। सो अभी हमने ब्रेकफास्ट खा लिया था, वो बहुत यम्मी था, बहुत मज़े का था सब कुछ। और अभी हम जा रहे हैं सी साइड क्योंकि वेदर भी बहुत ही अच्छा हो रहा है। सो हम राइड भी लेंगे वहाँ पर बहुत सारी कार्स होती हैं, वो राइड हमें पूरा राउंड लाती हैं। और तो अभी हम वहाँ पर भी आएंगे और वहाँ पर बहुत सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं। सो मैं आपको वो भी दिखाऊंगी, बहुत अच्छे व्यू है वहाँ पर। सो सब अभी आए हुए होंगे और वहाँ पर स्कूटीज़ भी मिलती हैं थोड़ी, मतलब 1 2 3 आवर के लिए आपको पेमेंट करना होता है। फिर आपको मतलब कितने भी आवर्स आपने वो स्कूटी राइड लेनी है, स्कूटी से मतलब आपको स्कूटी चलानी है तो वो दे देंगे आपको पेमेंट करके। फिर आपको कितनी मिनट चलानी है वो आपको दे देंगे, फिर आप चला के उनको वापस दे देंगे। सो वो भी अभी सी साइड पे होता है। सो गाइस, अभी हम आ गए हैं कुवैत टावर। आप देख सकते हैं कुवैत टावर आ गए हैं। यहाँ पर मतलब इतना रश भी था क्योंकि सुबह का टाइम था, यहाँ पे इतना रश भी नहीं होता। सब लोग आफ्टरनून में आते हैं, सब लोग लाइक 2 PM बस आ जाते हैं, वरना इतनी सुबह सुबह कुछ लोग होते हैं बस। तो आप देख सकते ट्रैफिक भी नहीं है ना, तो पार्किंग का इश्यूज़ है। तो अभी हम बहुत मज़े करने वाले हैं। यहाँ पर रेनफॉल भी बहुत तेज़ हो गई थी एकदम से और हमें बहुत ही मज़ा आता, हवा भी बहुत अच्छी चली थी। और अभी बच्चे भी बहुत एक्साइटेड थे। वहाँ पर एक सामने कार है, वहाँ पर राइड लेंगे, चलते हैं। सो मैं आपको अपनी जर्नी शेयर करती हूँ सी साइड की। सो आप प्लीज़ मेरी वीडियो पूरी देखा करें, आपको बहुत ही मज़ा आने वाले हैं। मैं आपको बहुत सारी वीडियो दिखाती हूँ हर वीडियो में। सो गाइस, अभी हम कार में बैठे हुए हैं। सो ये देख सकते हैं अच्छे अच्छे फ्लावर्स हैं यहाँ, पिंक और रेड, पर्पल, वाइट, बहुत सारे कलर्स के फ्लावर लगे हुए हैं। और यहाँ पर मतलब सी साइड में जो सी है वो भी बहुत ही अच्छा लग रहा था। वहाँ पर स्मॉल स्मॉल बोट नज़र आ रही थी, लेकिन अभी हम बैठे नहीं, हमारे मतलब बैठते, लेकिन बैठे नहीं क्योंकि बहुत ही हवा चली थी और रेनफॉल भी हो रही थी।
सो अभी हम नहीं बैठे हैं, सो अभी हम जा रहे हैं, ऐसे राउंड ले रहे हैं। यहाँ पर ये एक्वा पार्क है, ये बंद है, ये अभी समर में खुलेगा। ये 3 ईयर्स से ही बंद था कोरोना वायरस की वजह से। सो अभी ये खुलेगा, अभी ये और ये बन रहा है, अभी ये खुल जाएगा बनने के बाद जून जुलाई में जब समर आ जाती है। तो अभी ये हमारी लास्ट विंटर है, अभी हम इंजॉय करें क्योंकि रमज़ान भी आ रही हैं, उसकी भी हमें शॉपिंग करनी है। रमज़ान में जो है वो गर्मी हो जाएगी, समर मतलब नॉर्मल मौसम हो जाएगा, उसके बाद गर्मी हो जाएगी। जब ये खुल जाएगा फिर एक्वा पार्क, फिर हम जाएंगे, फिर उसकी भी आपको जर्नी शेयर करेंगे इंशाल्लाह। रमज़ान की शॉपिंग करेंगे, मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ रमज़ान के लिए, जो 23 मार्च को है। सो मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ। तो गाइस हम यहाँ पर सब फ़ोटो खिंचवा रहे हैं क्योंकि यहाँ फ्लावर्स भी बहुत ही अच्छे लगे हैं, व्यू भी बहुत अच्छा है। सब यहाँ पर फ़ोटो शूट कर रहे हैं और वीडियोस बना रहे हैं। यहाँ पर बहुत ही मज़ा आता है, आप देख सकते हैं। हम यहाँ पर सी के थोड़े करीब आ गए हैं, सी के करीब आ गए हैं और यहाँ से बहुत ही अच्छा व्यू लग रहा था, देख सकते हैं आप। ये सामने छोटी छोटी बोट जा रही है, आप देख सकते हैं, आपको सही से नजर नहीं आएगा, ये बहुत ही दूर है। और ये है कुवैत टावर, आप देख सकते हैं। यहाँ फायरवर्क्स भी हुई थी, बहुत अच्छी हुई थी, लेकिन मैं नहीं आई थी तो मैंने व्लॉग नहीं बनाया है। सो कोई बात नहीं। तो मेरी तबीयत सही नहीं थी इसलिए मैं नहीं, और आपको मेरी आवाज़ इसलिए बहुत ही अजीब सी लग रही होगी क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं है। वेदर चेंज होने की वजह से मुझे बहुत ही कफ हो रहा है, स्नीज भी बहुत ही आ रही है मुझे, बहुत ही ठंड हो रही थी और वेदर भी चेंज हो गया है। सो अभी हम जाएंगे बहमानी, ये वाली चीज़ की थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी। सो अभी हम वहाँ पर भी जाएंगे, फिर हम सेंटर पॉइंट सिटी सेंटर भी हम जाएंगे। वहाँ से हमने रमज़ान की शॉपिंग करनी है थोड़ी बहुत, सो फिर हम वहाँ पर भी जाएंगे, वहाँ पर भी सही लगी सिटी सेंटर में। सो गाइस अभी हम जा रहे हैं मेहमानी क्योंकि वाली चाचू को थोड़ी चीज़ें लेनी थी, वहाँ से शॉपिंग करनी थी और मुझे भी थोड़ी बहुत स्टिकर लेने थे। सो अभी वाली चाचू को शॉपिंग करेंगे, फिर स्टिकर्स लेके फिर। सो गाइस मेहमानी में बहुत ही अच्छी चीज़ें मिलनी थी और यहाँ पर हम नीचे आए थे, हम क्लिप्स देख रहे थे। मेकअप्स बहुत ही अच्छे लगते हैं यहाँ पर, क्लिप्स ज़्यादा ही, तो यहाँ पर लोग ज़्यादा कहने से लेते हैं क्लिप्स क्योंकि यहाँ क्लिप्स बहुत ही डिफरेंट तरीके के होते हैं और बहुत अच्छे अच्छे मिल जाते हैं। सो मैं भी यहाँ से ही क्लिप्स बाय करती हूँ और यहाँ से मैं स्टिकर्स और स्टेशनरी मतलब कभी कभी यहाँ से बाय कर लेती हूँ। वैसे मैं यहाँ पर एक शॉप है बहुत बड़ी है, उसका मैंने एक हुदा की बर्थडे भी मनाया था, बहुत पुराना व्लॉग है उसमें वो है। तो गाइस अभी हम आ गए हैं सिटी सेंटर और अभी हम करेंगे रमज़ान की शॉपिंग। और आप देख सकते हैं यहाँ पर सेल भी लगी हुई है रमज़ान की क्योंकि 23 मार्च को रमज़ान है और मेरे एग्ज़ाम्स भी चल रही हैं, तो मैं उसकी तैयारियों में भी मसरूफ़ रहती हूँ, तो इसलिए मेरे व्लॉग्स अभी कभी नहीं आते हैं। सो अभी तो मैं आ गई थी, तो यहाँ पे बच्चे देख के बहुत एक्साइटेड थे। यहाँ पे बहुत सारी चॉकलेट्स थी, हमने वो चॉकलेट्स ली थी, बिस्किट्स थे, कैंडीज थी, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर सेल में। ज़्यादातर हम सिटी सेंटर ही आते हैं क्योंकि यहाँ पर मतलब सारे ही लोग इधर ही आते हैं क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाती। 10वां वाला जो है वो बहुत ही बिग है, बैजल गार्डन भी वो थोड़ा स्मॉल है। सो गाइस अभी हम लेंगे यहाँ से वेजिटेबल्स, फ्रूट्स। रमज़ानों में फ्रूट चाट बनाते हैं, फ्रूट चाट के ना तो मज़ा ही नहीं आता रमज़ानों में। सो अभी हम फ्रूट्स ले ली मम्मा। यहाँ पर जो है बोर्ड लगे होते हैं, इसमें बताते हैं लोग क्या ये कि हम कहाँ से आए हैं और कितने हैं, हम किलो के बराबर लेते हैं। यहाँ पर आप शॉपर दी होती है, उन्हें आप मतलब किलो के बराबर लेके आप चेक करवा लो कितना किलो है, फिर उसके बाद वो आपको दे देंगे, स्टिकर लगा दो। सो यहाँ पर बहुत अच्छी चॉकलेट मिलती हैं, सारी
डिफरेंट तरीके की चॉकलेट्स यहाँ पर मिलती है। हमें बहुत सारी चॉकलेट्स, कैंडीज और ये न्यूटेला चॉकलेट स्टिक है, ये भी मैंने खाई, बहुत यमी है। ये भी न्यू आई है, बहुत अच्छी अच्छी होती है न्यूटेला की चॉकलेट्स। और सो गाइस आप देख सकते हैं इतना बड़ा विंटू का टावर, ज़्यादा इसको रमज़ान में पीते हैं। सो यहीं मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। सो बाय बाय।